सो मर्सिडीज बेंज AMG, क्या आपको पता है कि आप जितनी भी AMG कार्स देखते हो उन सब कार्स में जो इंजन होता है वो हर एक इंजन सिर्फ एक ही आदमी बनाता है। So there is a policy in AMG called one man one engine, which means only one man should work on an entire engine of AMG car. यानी कि AMG कार का इंजन सिर्फ एक ही आदमी बना सकता है, and that's why all engines are handcrafted. एंड इसी की वजह से हर एक AMG कार के इंजन के ऊपर एक सिग्नेचर प्लेट लगी हुई होती है एंड उस प्लेट के ऊपर जिसने वो इंजन बनाया उसका नाम लिखा हुआ होता है। So guys, don't forget to follow us for more interesting videos like this.